ये है ब्रेक पैड का हालत, डिस्क का हालत यहाँ है। देखिए ब्रेक आकी डाउन माड़ी। हाँ ओके डन। हमारे पास महिंद्रा मराजो आया है, जिसका पीछे का ब्रेक पैड चेंज करने में काफ़ी लोग कंफ्यूज होते हैं, और कभी ब्रेक पैड चेंज करने गए तो इसमें लीकेज कर देते हैं, कभी सिलेंडर फेल हो जाता है। ये सब प्रॉब्लम को मैं आपको समझाता हूँ। इसमें स्पेशल टूल्स आता है, स्पेशल टूल्स आप नहीं डालेंगे तो भी बदल सकते हैं। स्पेशल टूल्स डाले तो अच्छा है, लेकिन बाकी बाहर के लोगों के पास थोड़ा स्पेशल टूल सब नहीं रहता है, तो हम लोग अपना देसी तरीके से आपको बताते हैं कि कैसे ब्रेक पैड इसका और हैंड ब्रेक दोनों एक ही में आता है। इसको हम चेंज करके आपको दिखाऊंगा। बिल लूज हो गया, पकड़ो इसे। इसको खोल के अभी हम लोग साइड में रख देंगे। उसके बाद यहाँ पे हम लोग इसको खोलेंगे, कैलीफर असेंबली खोलेंगे। यहाँ एक डिस्क का लॉक है, इसको लॉक को हम निकाल लेंगे, और निकालने के बाद ही डिस्क बाहर निकलेगा। पर निकालने के बाद इसको हम फिर भी फंसाएंगे इसमें फंसाने के बाद इसको लाइट से टच कीजिए। टच करने के बाद मैं बताता हूँ। तो दोनों हमारा टच हो गया, फिर इसको सिलेंडर को हम इसमें फंसाएंगे। सिलेंडर फंसा के इसको उल्टा घुमाना है। अभी हम लोग क्या करेंगे, इसको उल्टा घुमाएंगे। सिलेंडर को एंटी क्लोज वाइट घुमाने के बाद में वो धीरे धीरे अंदर घुसता है। उसमें एक थ्रेडिंग रहता है बोल्ट का, जो उसका उल्टा थ्रेड रहता है। तो हम लोग इसको सीधा घुमाएंगे तो उल्टा काम करता है, उल्टा घुमाएंगे तो सीधा काम करता है। तो यहाँ पे हम आपको प्रेस करके दिखाता हूँ। ये है ब्रेक पैड का हालत, डिस्क का हालत यहाँ है। देखिए तो अभी हम लोग इस सिलेंडर को अंदर दबाए हैं, देख लीजिए। सिलेंडर को अंदर दबाने के बाद अब इसमें हम लोग ब्रेक पैड डालते हैं। ब्रेक पैड दिखा के आपको डाल के दिखाता हूँ। पकड़ो भाई। चला गया बोले तो क्या हो गया। राइट साइड का ब्रेक सिलेंडर जो है उसको आप सीधा घुमाना है। जैसे आप राइट साइड में बैठे हैं, सीधा घुमाना है, जैसे बोल्ट को टाइट करते हैं। तो यहाँ पे ये टाइट हो चुकी है और ये डालने के लिए रेडी है। नहीं लग रहा है, एक बार और थोड़ा और टाइट कर देंगे, एक नंबर बराबर लग जाएगा भाई। वो कुछ भी कंफ्यूज होगा तो आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं। आपके लिए अनुज भाई तैयार है। नहीं तो हम यहाँ पूरा बराबर हो गया है। हैंड ब्रेक सब क्लीन पकड़ रहा है। लड़का लोग बिल तो है, हम बिल डाल के कंप्लीट कर दिए। गाड़ी रेडी हो गया है। ब्रेक आकी, हैंड ब्रेक आकी डाउन माड़ी। हाँ ओके डन। उम्मीद करता हूँ कि मेरी ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। थोड़ी भी वीडियो पसंद आई होगी तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और शेयर करना नहीं भूलिएगा मेरे भाई, क्योंकि इस वीडियो का फ़ायदा कोई और उठा सके और अपने गाड़ी का मेंटेनेंस कर सकते। वीडियो लाइक कीजिए एंड सब्सक्राइब। थैंक यू।